बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज हम बना रहे हैं एक बहुत ही मज़ेदार और मुफीद किस्म का कहवा, जिसको आप हनी टी कह सकते हैं। जैसा कि आप सब जानते हैं कि मौसम बदल रहा है, तो ऐसे में बुखार, खांसी और ज़ुकाम की शिकायत बिल्कुल आम है। ये एक बहुत ही ऑर्गेनिक सी चीज़ है जो कि 5 चीज़ों में तैयार हो जाएगी, जो कि आपके घर में ही मौजूद होती हैं। सबसे पहले हमने यहाँ पर लिया है अदरक। उसका हमने एक टुकड़ा लिया था और उसको बारीक बारीक हमने काट लिया है। जिंजर हमारे इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करता है, ब्रेन फंक्शंस को इम्प्रूव करता है, उसके अलावा डाइजेशन में हेल्प करता है। 1 अदद लीमू का रस लिया है। लीमू में विटामिन सी होता है, ये डाइजेशन में हेल्प करता है और उसके अलावा ये वेट लॉस के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है। 2 टेबलस्पून हमने शहद लिया है। हनी अपर रेस्पिरेटरी इन्फेक्शंस जैसे कि कफ और फ्लू के लिए भी बहुत ज़्यादा मुफीद है। उसके बाद हमने यहाँ पर लिए हैं पुदीने के कुछ सूखे पत्ते। आप चाहें तो फ्रेश मिंट लीव्स भी यूज़ कर सकते हैं। मिंट लीव्स में भी बहुत ज़्यादा न्यूट्रिशन होता है और उसके अलावा ये डाइजेशन में भी हेल्प करते हैं। पुदीने के अंदर मेंथोल प्रेजेंट होता है, जो कि हमारे म्यूकस को थिन करता है और उसके अलावा खांसी में बहुत फ़ायदेमंद है। यहाँ हमने एक स्टील का बर्तन ले लिया है। इसमें डालेंगे 3 कप पानी। पहले पानी को गर्म कर लेंगे। ये देखें, पानी में उबाल आ चुका है। अब इसके अंदर डालेंगे पुदीने के पत्ते और अदरक। अब इसको कवर करके 5 से 6 मिनट तक पकाएंगे। 6 मिनट हो चुके हैं। फ्लेम को ऑफ करेंगे और इसको कप में निकालेंगे। अब इसके अंदर 1 टीस्पून शहद डाल के अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। आप चाहें तो शहद को अपनी मर्ज़ी के मुताबिक कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब इसके अंदर 1/2 टीस्पून लेमन जूस डालेंगे। कुछ लोग ये समझते हैं कि अगर हमारा गला ख़राब है, हमें खांसी है, तो हमें लीमू का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए क्योंकि वो खट्टा होता है। लेकिन ऐसा हरगिज़ नहीं है। अगर आप खांसी या ज़ुकाम में लीमू का इस्तेमाल करते हैं तो वो आपको नुकसान के बजाय फ़ायदा देता है, क्योंकि लीमू के अंदर विटामिन सी मौजूद होता है। जितने भी सिट्रस फ्रूट्स हैं, खट्टे फ्रूट्स हैं, उनके अंदर विटामिन सी होता है, जो कि आपके इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करता है। माशाल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत ही मज़ेदार सी हनी टी तैयार है। अगर आपको इसकी रेसिपी अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करना और दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलिएगा। अगर आपने अब तक मेरा यूट्यूब चैनल अराई फूड प्लस सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से जाएं और सब्सक्राइब करें। साथ में दिए हुए बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि मेरी नई आने वाली वीडियो आप तक सबसे पहले पहुँचे। अल्लाह ताला हम सबको अपने हिफ्ज़-ओ-अमान में रखे। इसी दुआ के साथ अल्लाह हाफ़िज़।